नमस्कार दोस्तों, होप आप अच्छे ही होंगे। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको न्यू कफगो सिरप के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, तो कृपया आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके क्या यूजेज हैं। तो इस कफगो सिरप के यूजेज जो हैं, आपको जो स्टबॉम एंड इरेटिंग कफ वाली जो खांसी आती हैं, जो कि आपको गले में खरखराहट होती है, जिससे आपको जैसे आपके गले में कुछ कफ जमा हुआ रहता है और आपका नाक जो है जाम हुआ रहता है। सर्द वाली जो खांसी आती है जिसमें आपको काफ़ी प्रॉब्लम होती है, जिसमें आपका कफ पूरा फेफड़ों में, लंग्स में आपका जमा हुआ रहता है, उस समय इस सिरप का प्रयोग किया जाता है, जो कि आपको यहाँ पे देख सकते हैं। तो उसी के यूज में ये सिरप दिया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है फॉर स्टबम एंड इरेटिंग कफ्स के लिए ये सिरप है। तो ये सिरप जो कि टर्क कंपनी के द्वारा बनाई गई है और इसके MRP 67 रुपये है, जो कि हरे रंग के रैपर में आप देख सकते हैं। और काफ़ी अच्छी इसकी पैकिंग है, जो कि आपको आसानी से किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन मिल सकती है। तो आइए इसके सावधानी और साइड इफ़ेक्ट के विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। तो ये सिरप को प्रयोग करने के बाद या पहले आपको अल्कोहल का प्रयोग नहीं करना है, या इस सिरप के साथ आपको अल्कोहल का प्रयोग नहीं करना है। और यदि गर्भवती हैं तो आपको अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, जो कि ज़्यादा ही बेटर होगा कि आप किसी स्थानीय डॉक्टर से संपर्क कर लें, क्योंकि आप पहले से कोई मेडिसिन ले रहे हैं या कोई बच्चा है उसे दे रहे हैं, तो भी आपको अपने स्थानीय डॉक्टर से अवश्य जानकारी ले लेना चाहिए। तो कृपया आइए हम आप इसके डोजेस के विषय में चर्चा कर लेते हैं, इस सिरप का प्रयोग कैसे करना है। तो इस सिरप को प्रयोग करने से पहले अच्छी तरीके से इस सिरप का हिला लें, और हिलाने के बाद इस सिरप से मतलब इस कैप से 5 ml सुबह दोपहर शाम भोजन के बाद या दूध के बाद 5 से 10 साल तक के बच्चों को दिया जा सकता है। उससे ऊपर 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम दिया जा सकता है भोजन के बाद। इस सिरप का प्रयोग करने के बाद आधे से 1 घंटे तक पानी का सेवन नहीं करना है। तो ये थी कफगो सिरप के विषय में कुछ विशेष जानकारी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में सेंड करें। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।